मैं ट्रैक्टर में पानी क्यों डाल रहा हूँ? तो मैं ट्रैक्टर की चाबी लेके चल जाता हूँ हमारे ट्रैक्टर की ओर। तो ट्रैक्टर को देखता हूँ तो बहुत ज़्यादा ट्रैक्टर ख़राब हो चुका था। ट्रैक्टर का बोनट ओपन करता हूँ और लग जाता हूँ साफ सफाई अभियान में। ट्रैक्टर को साफ करते हुए देखता हूँ कि हमारे ट्रैक्टर की नाक भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। तो मैं ट्रैक्टर की नाक खोलता हूँ, उसे भी साफ कर लेता हूँ लगे हाथ। तो मैं ट्रैक्टर की नाक साफ करते करते मैं गिरते गिरते बचा हूँ। तो मैं ट्रैक्टर की नाक साफ कर रहा होता तो मुझे लगता है हमारे ट्रैक्टर में पानी भी बहुत ज़्यादा कम था। तो मैं उसमें दो गिलास पानी डाल देता हूँ और पानी डाल के हम चले जाते हैं हमारे काम की ओर। तो हमारा काम ये था, ट्रॉली में मट्टी भरकर हमें खेत में ले जाके डालना था। तो हम डालते। और हमारा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।